तो आज सुबह जब मैंने अपने इस हैंड टेम कॉकटेल को पिंजरे के बाहर निकाला तो ये मास्टर केज में जाने के लिए कहने लगा। मेरे साथ ये मास्टर केज में आ गया और अंदर जाने पर मैंने देखा कि कीवी आज बाहर बैठी हुई है, क्योंकि अभी नेस्ट और अंडों पर बैठने की बारी कैवी की है। हमारा कॉकटेल भी यहाँ पर शांत होकर बैठ गया, क्योंकि इसको तंग करने वाला कैवी आज नेस्ट में है। हमारी सभी छोटी बर्ड्स भी एक साथ बैठी हुई हैं और फिर मैं इन सभी का फेवरेट बॉइल्ड राइस ले आया। उसके बाद मैं अपने इस कॉकटेल को लेकर नीचे चला गया। शाम होने पर हमारा ये मास्टर केज कुछ इस तरह का लगता है। मैंने यहाँ पर लाइट भी लगाई हुई है, जिसे मैं शाम होते ही जला देता हूँ ताकि हमारी बर्ड्स रात को डरे ना।